इसकी मोटर घूम रही है यहाँ पे, जो समस्या आ रही है वो इसके अंदर से आ रही है। ठीक है, तो चलिए इसको यहाँ से ओपन करते हैं। इसको मैं यहाँ से ओपन कर दूंगा। तो दोस्तों ये हमारा स्कैनर का पार्ट है। ठीक है, जो अब यहाँ से जो साउंड इसमें आ रहा है दोस्तों, जो हमारी ये वाली मोटर है ना, इस वाली मोटर से आ रहा है। ठीक है, चलिए एक बार ऐसे चेक करके आप लोगों को दिखाता हूँ। तो मैं सबसे पहले मैं इसको करूँगा यहाँ पर फिक्स। ठीक है भाई, जो एक्सपर्ट आदमी है वही करना, बाकी आप घर पे ऐसे करने की कोशिश मत करना ऑन में। ठीक है, सलाह दी जाती है कि डायरेक्ट में आप एक बार पूरा पैक करके तभी आप इसको लगाएगा दोस्तों। तो हम अब यहाँ से इसको इसके अंदर कोई पावर देते हैं यहाँ से। ठीक है, ये पत्ती जो मेरी इसकी उखड़ गई थी, तो यहाँ पे दोस्तों इसमें समस्या इस वाली मोटर में। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ पे क्या करेंगे।